अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप खैरियत से हो कि? मैं भी शुक्र अल्लाह का, मैं भी खैरियत से हूँ। ये मेरे पास गाड़ी आई, अल्टो है। इसमें कस्टमर जब मेरे पास आया बोलने लगा गाड़ी में एक आवाज़ आ रही है, और दूसरा इसमें पिकअप तो माइलेज भी गिरी हुई है, 10-11 के बीच में माइलेज रही है, और पिकअप भी डाउन है। तो नॉइज़ की भी आपको समझा देता हूँ। ये जो कचरा है ये भी आपको बता देता हूँ क्या कारण है। ये मैं दिखा रहा हूँ, इन्हीं के एक मतलब से ये थोड़े से लूज़, बिल्कुल लूज़ थे, तो उसकी वजह से ये कट गए। अब मैं इनको खोलने जा रहा हूँ, खोल के आपको बता देता हूँ क्या प्रॉब्लम है, इसमें क्या हुआ था। तो खोल के उसको क्लीन भी करनी है अच्छी तरीके से, और दिखा देता हूँ भी क्या प्रॉब्लम है। ये जो इनको साफ़ करना है, इन्हीं में माल थोड़ा सा चढ़ गया। ये देखो जो मैं दिखा रहा हूँ ये पूरा तरीके से कट गया, तो इसी की नॉइज़ आ रही थी। अब मैं इसको साफ़ करूँगा अच्छी तरीके से बराबर करके, फिर इसके बाद टेपट कर देंगे। इनको साफ़ करके अच्छी तरीके से सेंसर वेंसर, थर्मल बॉडी, प्लग, सब कुछ इसमें मतलब प्लग नए तो डालने हैं। ये थर्मल बॉडी और ये बाकी जो सेंसर है मैंने क्लीन की है। और इग्निशन पहले भी ये 10 mm का गेज है। इसमें एक दो साइड होता है, एक इनलेट और एग्जॉस्ट। तो जो इनलेट साइड है उसमें 10 mm का, और जो एग्जॉस्ट साइड है उसमें 10-12 mm का। इसमें आसान तरीका ये है कि एक नंबर जो पिस्टन है उसको पेस्ट डाल के इसमें टॉप पे ले आओ, तो उससे क्या हो जाएगा, आपके एक साइड का टेपर जो वो हो जाएंगे। फिर दूसरे तरीके से उसी में दूसरे राउंड घुमा के पूरे तरीके से फिर आ जाएगा और टॉप पे, तो फिर भी ये हो जाएंगे। इसमें कुल 12 होते हैं, 6 कितने 12। और इनको गेज जो है मैंने जो बताया बिल्कुल ना ज़्यादा लूज़ और ना ज़्यादा टाइट। अगर लूज़ होंगे तो फिर एक आवाज़ भी आ जाएगी, और दूसरे तरीके टाइट हो जाएंगे तो वो भी प्रॉब्लम है। बिल्कुल ये अच्छे तरीके से मैंने क्लीन कर दिया टेपट कवर। अब इसमें फिट करने जा रहा हूँ। इसका इंजन ऑयल भी चेंज करने जा रहे हैं हम, इंजन फ्लश भी। ये थर्मल बॉडी अब वो इसको फिट करने जा रहा हूँ। धीरे धीरे जो काम होता रहा। ये मैं शॉर्ट वीडियो डाल रहा हूँ ताकि आप लोग बोर ना हो जाएंगे। ये देखो ये इंजन ऑयल इसको फ्लश करके बाहर निकाला। इंजन ऑयल जब फ्लश करना होता कम से 5 और 10 मिनट के बीच में स्टार्ट रखो, ताकि उससे जो गंद हो निकल जाते हैं। एयर फिल्टर ये भी कूलेंट, इसमें भी मतलब कूलेंट सही था तो मैंने कभी चेंज नहीं किया। और गाड़ी भी स्टार्ट कर देंगे। आप सुनो अब इसकी अब आवाज़। अब चलाओ, मैं टेस्ट रहूँगी नहीं। गाड़ी बिल्कुल अब खुल गई है, अच्छी तरीके से चल रही, कोई मतलब प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ रोड हूँ मैं, तो आप लोगों से यही उम्मीद है मुझे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखिए, दोस्तों को भी